پولیٹکس ایم کیو ایم کسی پولیٹیکل پارٹی سے کوئی تعلق نہیں تھا صرف اس لیے کہ الطاف حسین کا وہ بھائی تھا اس جرم میں اسے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم تمام ناظرین و سامعین کو السلام علیکم آداب عرض ریوالٹیر کے پلیٹ فارم سے آج کے پروگرام سیاست ڈاٹ کام ود یوسف سعید کے ساتھ آپ کا میزبان یوسف سعید آپ کی خدمت میں حاضر ہے ہمیشہ کی طرح آج کے پروگرام میں بھی ہم پاکستان کی جو بدلتی ہوئی بگڑتی ہوئی سیاسی صورتحال اور مجموعی طور پہ جو پاکستان کی اس وقت صورتحال چل رہی ہے اس کے بارے میں ہم ڈسکشن کریں گے جو آج میرے مہمانان گرامی جو میرے ساتھ ہیں میں ان کا تعارف کراتا چلوں میرے پہلے مہمان محمد فاروق بھائی جن کا تعلق ایم کیو ایم اٹلانٹا چیپٹر سے ہے بہت سینئر ساتھی ہیں محمد فاروق بھائی آداب جی السلام علیکم شکریہ یوسف بھائی اپنے پروگرام میں بلانے کا اور انشاءاللہ اچھی بات ہوگی انشاءاللہ میرے دوسرے مہمان جو ہیں وہ ایم کیو ایم کے بہت سینئر ساتھی ہیں میں ویلکم کرنا چاہوں گا ایم کیو ایم بالٹیمور چیپٹر سے ڈاکٹر عبد الغفار لودھی بھائی کو عبد الغفار لودھی بھائی آداب السلام علیکم جی آداب اور تسلیم یوسف بھائی بہت شکریہ پروگرام میں مدعو کرنے کا انشاءاللہ بہت چیزیں کافی شیئر کرنے کی کوشش کروں گا بہت شکریہ ڈاکٹر عبد الغفار لودھی بھائی جو ہیں ہمارے بہت سینئر ساتھی ہیں اور ایم کیو ایم سے ان کی وابستگی بہت پرانی ہے ڈاکٹر صاحب میں چاہوں گا کہ آپ ذرا سا اپنا انٹروڈکشن خود کرا دیں جو آپ کے جو خدمات ایم کیو ایم میں رہی ہیں اور جو کچھ آپ نے ایم کیو ایم میں چیزیں دیکھی ہیں اگر آپ تھوڑا سا اس میں روشنی ڈال دیں کچھ منٹ میں پلیز جی یوسف بھائی میں میرا تعلق پنجاب سے ہے لاہور سے تو لاہور میں میں متحدہ قومی موومنٹ کے اس میں پلیٹ فارم سے میں ڈسٹرکٹ کمیٹی لاہور کا انچارج رہا ہوں پھر میں متحدہ سوشل فورم کا ممبر رہا ہوں پھر میں خدمت خلق فاؤنڈیشن کا انچارج رہا ہوں میڈیکل ایڈ کمیٹی کا انچارج رہا ہوں پھر ایمبولینس سروسز جو شروع کی گئی تھی لاہور شہر میں اس کا انچارج رہا ہوں میڈیکل ایڈ کمیٹی کا انچارج رہا ہوں پھر جوائنٹ انچارج لاہور زون رہا ہوں پھر اس کے بعد جب پنجاب کو دو حصوں میں تقسیم کیا گیا تھا تنظیمی بنیادوں کے اوپر تو وہ ایک جنوبی پنجاب بنایا گیا تھا اور ایک اپر پنجاب وہ سیٹ اپ بنایا گیا تھا پنجاب تنظیمی کمیٹی کے نام سے اپر پنجاب نارتھ پنجاب اور ساؤتھ پنجاب تو جو نارتھ پنجاب تنظیمی کمیٹی جو تھی اس کا میں ممبر تھا تو یہ اس طرح سے تنظیم کے ساتھ میں کافی عرصے سے منسلک رہا ہوں اور لاہور میں اپنی خدمات جو ہے وہ دیتے رہے ہیں ہم میڈیکل کیمپس بہت زیادہ ہم لوگوں نے لگائے لاہور شہر کے اندر تو اس طرح سے کافی ذمہ داریاں تحریک نے دیں اور کوشش کی کہ احسن طریقے سے ان کو نبھایا جائے اور اس دوران جناب قائد تحریک جناب الطاف حسین بھائی کی جو تھیں ان کی نصیحتیں اور ان کی انسٹرکشنز ان کی ہدایات وہ برابر جو ہے وہ ہمیں لاہور میں موصول ہوتی رہتی تھی بلکہ ہمارے کراچی کے ساتھ ہی ہم سے حسد کرنے لگے تھے کہ اتنی زیادہ کالیں لاہور میں بھائی کی آتی ہیں ہم سے تو کم بات ہوتی ہے لاہور والوں سے زیادہ بات ہوتی ہے تو یہ ایک مختصر سا ہے بہت کچھ ہے بہت سے واقعات ہیں
انشاءاللہ موقع ملا تو وہ بھی آپ کو بتائیں گے یوسف بھائی. بہت شکریہ. کافی ساتھیوں کے لیے کے علم میں شاید نہ ہوں کہ کس طرح سے پذیرائی ملی متحدہ قومی موومنٹ کو اور قائد تحریک جناب الطاف حسین بھائی کے ویژن کو سمجھنے کا موقع ملا اور ان کا رسپانس آیا بہت اچھا. اور بے شک اگر ایم کیو ایم کو پنجاب میں کام کرنے کا موقع دیا جاتا تو ڈیفینیٹلی آج جو پاکستان کی صورتحال ہے وہ ڈیفینیٹلی وہ صورتحال نہ ہوتی, پاکستان بھی ایک خوشحال ملک ہوتا اور پاکستان میں بہت ترقی ہوتی, لیکن انفارچونیٹلی قتل نہیں کرنے دیا گیا. وہ تو تاریخ گواہ ہے کہ لاہور کا جلسہ کس کو بھولتا ہے بھائی کا, جس میں سب وڈیرے جاگیردار بڑے بڑے لوگ اسٹیج پر بیٹھے تھے اور بھائی نے کہا تھا کہ صرف عام آدمی نیچے سے اٹھا کے جو لوور مڈل کلاس کا ہی ہے وہی اس ملک کو آگے لے کے جا سکتا ہے, یہ وڈیرے یہ جاگیردار نہیں لے کے جا سکتے. اس کے بعد سے تو آپ کو بھی یوسف بھائی یاد ہوگا ملتان کا جلسہ کینسل کر دیا گیا تھا. بالکل آ گیا تھا کہ سیکورٹی رسک ہے بھائی آپ نہ جائیں, آپ وہ کینسل کر دیں. بہرحال تو ان لوگوں کو تو اپنی فکر پڑ گئی نا, جاگیرداروں کو وڈیروں کو. ایگزیکٹلی وہ بالکل صحیح آپ نے کہا. چلیں آپ ماشاء اللہ آپ کو بہت اچھا تعارف ہو گیا, مجھے بھی کافی نالج آپ کے بارے میں ماشاء اللہ مل گئی, ہمارے سامعین و ناظرین کو بھی کافی آپ کے بارے میں معلومات حاصل ہو گئی ہیں. چلیں ہم آپ کے پروگرام کی طرف آتے ہیں. جو اس آج کے پروگرام میں جو باتیں ہم لوگ کریں گے اس میں پہلا جو میرا سوال ہے یا موضوع ہے وہ یہ ہے کہ جو باتیں الطاف حسین بھائی نے اب سے 25-30 سال پہلے کی تھیں وہ باتیں آج اگر آپ آج کے تناظر میں دیکھیں, آج کے حالات میں دیکھیں تو وہ 100% درست ثابت ہو رہی ہیں. وہ سارے باتیں جو الطاف بھائی اس زمانے میں کیا کرتے تھے جو شاید اتنی لوگوں کے سمجھ میں نہیں آ پاتی تھیں, اب جب ہم ان باتوں کو دیکھتے ہیں آج کل کے حالات میں تو لگتا ہے کہ وہ آج کل کے حالات کے بارے میں ہی الطاف حسین نے باتیں کی تھیں, اور یہی الطاف حسین بھائی کا ویژن ہے جو کہ ہمیں نظر آتا ہے الطاف حسین بھائی کی باتوں میں, کہ جو باتیں وہ اس زمانے میں کرتے تھے وہ آج وہ ان حالات کو ماپ رہے تھے, ان حالات کو دیکھ رہے تھے کس طرح پاکستان جا رہا ہے, جو ہم لوگوں کو نظر نہیں آتی تھی, لیکن ڈیفینیٹلی الطاف حسین بھائی ان باتوں کو محسوس کرتے تھے اور عوام تک وہ انفارمیشن پہنچاتے تھے. تو میں اپنے جو میرے ٹیکنیکل اسٹاف ہے ان سے گزارش کروں گا کہ وہ جو ویڈیوز الطاف بھائی کی اگر وہ دکھا سکیں پلیز. اب الطاف حسین اگر غدار ہوتا, الطاف حسین اگر ملک دشمن ہوتا تو لندن میں برطانیہ میں ایکزائل کی زندگی نہیں گزارنے پر مجبور ہوتا, بلکہ اسلام آباد میں بڑے بڑی کوٹیاں محل رکھ کر اس وقت بڑے آرام سے ادھر بھی جاتا ادھر بھی جاتا, ٹی وی پہ آتا معزز شہری کہلاتا, ٹی وی پر جب بھی آتا معزز شہری کہلاتا, اور حساب کتاب میں میرے قرضہ کتنا ہوتا, 2 ارب روپے قرضہ لیا الطاف حسین, 1 ارب روپے قرضہ لیا, اتنے کروڑ روپے قرضہ لیا, میرے محل بھی ہوتے قرضہ بھی معاف کرا لیتا, کسی اگر فوجی جرنیل کی حکومت ہوتی اس کے پیر ویر جنرل کے پکڑ کے دبا کے, اور اگر کسی وڈیرے جاگیردار کی حکومت ہوتی تو اس کے قدموں میں بیٹھ کے کہ تو جاگیردار ہے میں غلام تو آقا یہ کہہ کر قرضہ معاف ہو جاتا. قرضہ ملک کا, پیسہ آپ کا, ایک ایک پاکستانی کی محنت کا پیسہ, اور اس کو قرضے کے نام پر یہ لے اڑے چند فیوڈلز اور پھر معاف کرا لیں. میری غداری کا جو سرٹیفکیٹ ہے, میری جو دہشت گردی کا مجھ پر الزام ہے, میں واحد پاکستان کے اندر آدمی ہوں کہ میری اگر ایک دن کی حکومت قائم کر دی جائے تو خدا کی قسم ہر کسی کو معاف, چھوٹے بڑے جرم کرنے والوں کو معاف کیا جا سکتا ہے, لیکن نیشنل ایکسچیکر ملک کی خزانے سے لوٹنے والے ڈاکہ ڈالنے والوں کو 24 گھنٹوں کے اندر اندر اپنی حکومت ختم ہونے سے پہلے لٹکا دیا جائے گا. الطاف حسین کے خلاف بہت کچھ پڑا ہے, لیکن اب آپ بھی سوچتے ہوں گے او کدھر جا رہے ہو جی, الطاف حسین کی تقریر سننے جا رہے ہیں جی, اوئے وہاں مت جانا, ایسا بتا دیجیے سینگ نکلے الطاف حسین بھوت ہے جن ہے, لہذا سب نے کہا مل کر کے یہ معصوم لوگ ہیں پاکستان کے, پنجابیوں کو بولو الطاف حسین پنجابیوں کا دشمن, پٹھانوں کو بولا الطاف حسین پٹھانوں کا دشمن, بلوچوں کو بولا الطاف حسین بلوچوں کا دشمن, سندھیوں کو بولا الطاف حسین سندھیوں کا دشمن, تاکہ سندھی اپنے سندھی وڈیروں کے ظلم کے خلاف سوچنے کے بجائے ساری توجہ الطاف حسین کی. کس بات کا ہم جشن منا رہے ہیں گولڈن جوبلی؟ غلط,
پاکستان 1947 کو بظاہر آزاد ہوا انگریزوں سے, گورے انگریزوں سے, سفید چمڑی وائٹ انگریزوں سے. 14 اگست 1947 کی آزادی کے بعد پاکستان کی قوم کالے انگریزوں کی غلامی میں آ گئی. کدھر آزادی ہے؟ الطاف حسین وہ بات کرے گا جو کوئی اور لیڈر نہیں کرتا. میری باتیں آپ کو بری لگیں گی لیکن آپ کو سننا ہے. میں بھی آپ کا پاکستانی بھائی ہوں, چاہے آپ سمجھے مجھے یا نہ سمجھے. آپ نے دنیا کو سنا ہے, آپ تھوڑا سا مجھے سنیے کہ وہ کون سی باتیں ہیں جس کی بنیاد پر کہا جاتا ہے کہ الطاف حسین کی شکل مت دیکھنا, الطاف حسین کی بات نہیں سننا. اس لیے کہ بڑے بڑے جرنیل, بڑے بڑے سیاستدان اور حکمران الطاف حسین کو دس دفعہ کہا یہ دولت لو, یہ انڈسٹریز لو, یہ پلاٹ لو, یہ پرمٹ لو, چھوڑو اس سیاست کو, اپنے محل بناؤ, اپنی عمارتیں بناؤ, اپنی بلڈنگیں بناؤ. الطاف حسین نے کہا نہیں, میں اپنے ظرف اور ضمیر کو نہیں بیچوں گا. الطاف حسین نے کہا میں اپنی آئیڈیالوجی کو نہیں بیچوں گا. اور میرے بھائیوں, پاکستان کی زمین میرے لیے تنگ کر دی گئی. اپنے وطن سے دور کون رہنا چاہتا ہے؟ یہاں آپ 500,000 کتنے لوگ ہوں گے آپ جو میرا, جس کے خطاب سننے کے لیے لاکھوں کا مجمع ہو, اس کو 500 میں کہاں مزہ آتا ہے؟ نہیں, میں آپ سے بات جو کر رہا ہوں دل کی کر رہا ہوں, یہ تو میں انسانی فطرت بتا رہا ہوں. لیکن میرے بھائیوں, میرے بزرگوں, وطن سے دور رہ کر مجھے کوئی مزہ تھوڑی آتا ہے. میں جانا چاہتا ہوں. لوگ کہتے ہیں کہ صاحب کیوں نہیں جاتے عدالتوں کا سامنا؟ کون سی عدالت کا سامنا کریں؟ کس عدالت کا سامنا کریں؟ اس عدالت کا کہ جب میرے بڑے بھائی جنہوں نے 47 کے بعد پاکستان کی خدمت کی, گورنمنٹ سروس, 30 سال سروس کی, ریٹائرمنٹ کی زندگی گزار رہے تھے, جن کا سیاست, پولیٹکس, ایم کیو ایم, کسی پولیٹیکل پارٹی سے کوئی تعلق نہیں تھا, صرف اس لیے کہ الطاف حسین کا وہ بھائی تھا. اس جرم میں اسے اور میرے بھتیجے, جس نے NAD یونیورسٹی سے ٹیوشن پڑھا کے انجینئرنگ کی ڈگری لی, اور ڈگری لینے کے بعد وہ گھر کا خرچ چلاتا تھا, بوڑھے باپ کا بوجھ اس پہ تھا. میرے بھائی اور بھتیجے کو گرفتار کر کے 3 روز تک تشدد کا نشانہ بنایا. یہ میرے لیے امتحان کا وقت تھا. December 5, 1999 گرفتاری, ڈیٹ آف اریسٹ. 3 دن تک کہ الطاف حسین کا فون آئے گا. الطاف حسین اس وقت بے نظیر بھٹو حکمران تھی. الطاف حسین کا فون آئے گا, کہے گا ہم ختم کر رہے ہیں سب کچھ, سرنڈر کر رہے ہیں, ریلیز کر دو. اتنے لوگ میرے مارے گئے. میں یہ جی, تو الدا بھائی نے فرمایا کہ قرضہ عوام کا اور کھا گئی ہے ایلیٹ 2% مافیا. محمد فاروق بھائی, میں آپ سے آپ کی طرف جاؤں گا, آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ کیا آپ اس بارے میں رائے دیں گے کہ الدا بھائی نے جو فرمایا کہ قرضہ عوام کے لیے لیا جاتا ہے, پاکستان کے لیے جاتا ہے, جس کی ذمہ دار پاکستان کی عوام ہوتی ہے, چاہے وہ زمانے میں 14 کروڑ تھی, اب 24 کروڑ ہے, جتنی بھی عوام ہے وہ اس قرضے کی ذمہ دار ہوتی ہے, اور بجائے ان اس ملک پہ جس ملک میں یہ عوام رہتی ہے, اس ملک میں وہ قرضہ لگایا جائے, اس سے ڈیولپمنٹ کی جائے, بہتری کی جائے, وہ 2% اشرافیہ کھا جاتی ہے. جی فاروق بھائی, کیا فرمائیں گے آپ؟ جی شکریہ یوسف بھائی. جب الطاف بھائی کے ویژن کے بارے میں ہم بات کرنا شروع کریں گے تو سب سے پہلے ہمارے ملک کے لوگوں کو, خاص کر اہل پنجاب کو, بلوچستان کو اور KPK کو, سندھ کو, یہ سمجھنا پڑے گا کہ الطاف بھائی جو ہے وہ صرف ملک کے پولیٹیشین نہیں ہے. الطاف بھائی کی جو شخصیت ہے وہ ایک لیڈر کی حیثیت سے رکھتی ہے. اور میں نے بڑے, جب میں میٹرک میں تھا تو یہ سن کے آپ کو بڑی حیرت ہوگی کہ میں نے پنجاب سے ہی پڑھا ہے. میں نے بھی, میں بعد میں آیا ہوں, آرمی اسکول سے پڑھا ہے میں نے.
جو الطاف بھائی کے بیانات آتے تھے اور جو چیزیں آتی تھی وہ پڑھتے تھے اخبارات میں, تو جو شعور کی ابتدا ہے وہ الطاف بھائی نے کی ہے. میں آؤں گا آپ کے ڈائریکٹ کوشچن کی طرف, پہلے میں یہ تھوڑا سا تمہید باندھ رہا ہوں تاکہ زمین تھوڑا فرٹائل ہو جائے تو لوگوں کا کو سمجھ میں آئے. الطاف بھائی جو ہے وہ صرف جو ہے الیکشن پہ نظر نہیں ہوتی الطاف بھائی کی, الطاف بھائی لیڈر ہیں جنہوں نے قوم کو لیڈ کیا ہے اور شعور کی اس بلندی تک عام عوام کو پیغام ہے. اور ہمارے ملک کی اشرف اگر ان کو چانس دیتی تو ملک میں انقلاب برپا ہو چکا ہوتا. جہاں تک اگر آپ آج پاکستان میں دیکھیں تو پاکستان کے اندر کسی چیز کی کمی نہیں ہے, پاکستان کے اندر کوئی انرجی کی بھی کمی نہیں ہے, پاکستان میں عوام کی بھی کمی نہیں ہے. اور ایسی محنتی عوام خواہ کسی بھی صوبے کی ہو کسی بھی زبان کی ہو جس میں انرجی ہے آگے بڑھنے کی ایک طاقت ہے, ان کو چیزیں نہیں ملتی. پلاٹ اور پرمٹ کی سیاست کے خلاف سب سے پہلے جو بیان دیا وہ الطاف بھائی نے دیا, جو میں نے پہلی بار اخبار میں پڑھا. انقلاب کی بنیاد اس وقت رکھ دی جس وقت کسی کو لفظ انقلاب کا الف نہیں معلوم تھا. یہ ہمارے ملک کی اشرفیہ ابھی اخبارات میں چل رہے ہیں نا بیانات, 400 ارب, 500 ارب, 600 ارب. بھائی روڈ بنانے کے لیے پیسے نہیں ہیں کہتے ہیں آپ, آپ کہتے ہیں کہ ایجوکیشن کے لیے پیسے نہیں ہیں, فوراً آئی ایم ایف کی طرف بھاگتے ہیں. تو یہ 600 ارب اور 400 ارب یہ لیکیج کو کیوں نہیں پکڑتے ہیں آپ؟ آپ یہ دیکھیں غور کریں کہ یہ آج سے نہیں ہے, یہ ایک میوزیکل چیئر ہے اشرفیہ کا جو 500 لوگوں پہ مشتمل ہے. پاکستان 47 سے بنا ہے, آج تک آج 2023 چل رہا ہے سپٹمبر کا, آپ دیکھ لیں شکلیں چینج ہوتی رہیں سسٹم چینج نہیں ہوا, لیکن الطاف بھائی نے سسٹم کو چینج کر کے دکھایا. ایک عام جو دو چپل پہن کے آتا تھا اس کو انہوں نے میئر بنا دیا, سینیٹر بنا دیا. دیکھیے آپ نے کہا, اصل میں ایکچولی آپ کا کہنے کا مقصد میرے خیال میں یہی ہے کہ الطاف بھائی نے جو اسٹیک ہولڈر تھے پاکستان کے ان کو پاکستان کی چابی پکڑا دی. بالکل بالکل ایسے ہی ہے, نہ صرف چابی پکڑا دی بلکہ ان سے کام کر کے بھی دکھایا. اگر سندھ میں آپ لاکھ پروپگنڈا کر دیں, لاکھ اسٹیٹ پروپگنڈا کریں, آپ جو کچھ بھی کریں, آپ کو بھائی کی شکل پسند نہیں ہے کچھ بھی ہے, ہاں لیکن جو حقیقت ہے اس سے آپ روح گردانی نہیں کر سکتے. آپ اپنے دلوں پہ جو اہل ثروت لوگ ہیں جو اس ملک کو چلا رہے ہیں جو اس ملک کے کرتا دھرتا ہیں وہ اپنے سینے پہ ہاتھ رکھ کے بولیں. پاکستان کے کس میئرشپ میں جو ہے کسی نے میڈیکل یونیورسٹی بنائی ہو؟ الطاف بھائی نے کر کے دکھایا. سندھ کا بجٹ میئرشپ جب پہلی بار ایم کے ایم نے لی, الطاف بھائی نے کے پاس آئی میئرشپ, جو کہ خود میئر نہیں بنے, انہوں نے اپنے کارکنوں کو میئر بنایا. اس میئرشپ کے اندر وہ میئرشپ کی آپ ہسٹری پڑھیں جا کے سندھ کی, کہ وہ کراچی کی, کہ وہ جو بجٹ تھا وہ لاس میں جا رہا تھا. جو لوگ کہتے ہیں نا کہ فلاں مذہبی جماعت کو لے آؤ اور وہ بہت ترقی دیا تھا اس نے, آپ جائیں ہسٹری پڑھیں اس کو جا کے. وہ 8 سال تک میئر کراچی کا جو تھا وہ میئر شپ جو ہے وہ کراچی کی جو ہے لاس میں جا رہی تھی, اور وہ جو ہے فیڈرل گورنمنٹ اور سندھ گورنمنٹ سے وہ پیسے لیتی تھی. جب الطاف بھائی کی حکومت آئی فرسٹ ٹائم جب میئر بنے تو سرپلس میں آ گئی. یہ میں مثال اس لیے دے رہا ہوں کہ یہ ایک لٹمس پیپر ہے. اگر پاکستان کے اقتدار کے کرتا دھرتا یہ سمجھتے ہیں کہ انقلاب کا نام لیا جائے گا اور انقلاب آ جائے گا اور پھر وہ آئیں گے لوگ اور 200 بھینسیں جو ہے پرائم منسٹر ہاؤس سے بیچ دیں گے اور ملک میں انقلاب آ جائے گا, تو بھائی یہ زبانی کلامی باتوں سے نہیں ہوتا. جس بندے نے پریکٹیکل, بالکل جس لیڈر نے پاکستان میں پریکٹیکل کر کے دکھایا, آپ اس کو آگے لائیں, اس سے آپ بات کریں. اگر آپ نہیں کریں گے تو یہ ملک آگے نہیں چلے گا. صحیح,
आप कब तक कर्जा लेते रहेंगे? आपने अभी लिया कर्जा आईएमएफ से और 1.5 अरब रुपए आपने दे दिए कारों के, क्या जो ब्यूरोक्रेट्स हैं उन ब्यूरोक्रेट्स के अंदर स्पेंड कर दिए? कोई हिसाब किताब है इस मुल्क का? कोई अकाउंटेबिलिटी है? सही, कभी वो जो ऑडिट रिपोर्ट होती है कभी वो शाया हुई कि एक आम पब्लिक को पता चले कि हमारे टैक्स के पैसे कहाँ जाते हैं? सही, बिल्कुल पाकिस्तान के पास, अल्लाह ने भी सब कुछ दिया है और अवाम के पास भी सब कुछ है, लेकिन जो पाकिस्तान के कर्ता धरता हुक्मरान है वो जो है पाकिस्तान से सेंसियर नहीं है। वो बजाहिर पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा तो लगाते हैं, वो दिन में 4 बार बोलते हैं कि हमें पाकिस्तान से मोहब्बत है, लेकिन वो मोहब्बत नहीं है पाकिस्तान से, वो पाकिस्तान के लिए कब्र खोदी है, से मोहब्बत है उनको, उनको पाकिस्तान के वसाइल से मोहब्बत है, उनको पंजाब से मोहब्बत नहीं है, उनको पंजाब के वसाइल से मोहब्बत है, उनको कराची से मोहब्बत नहीं है, कराची के वसाइल से मोहब्बत है, उनको केपीके से मोहब्बत नहीं है, पख्तूनों से मोहब्बत नहीं है, वहां के वसाइल से मोहब्बत है, उनको बलूचिस्तान से मोहब्बत नहीं है, बलूचिस्तान के वसाइल से मोहब्बत है। सही, जिस और आज भी हर दौर में ये देखें, ये जो अभी अभी फेनोमेना हो रहा है ना कि पाकिस्तान डिफॉल्ट पे चला जाएगा, हमने बचा लिया पाकिस्तान को, वो भाई किसी ने नहीं बचाया। आपके पास एक कशकोल है जो आप जाते हैं भीख मांगते हैं, भीख लेके आते हैं और फिर वो आपस में बंदर बांट कर लेते हैं, अवाम को कुछ भी नहीं मिलता। आईएमएफ ने पैसा दिया, अवाम को क्या रिलीफ मिला ये बता दें। एक आम आदमी तो, जो है वो तो अंडरस्टूड है कि जो वो जो अभी जो अल्दाब भाई ने जो उस वक्त बात कही थी ना, वही आप अभी बात कर रहे हैं। ये कर्जा अवाम के नाम पे लिया जाता है और खा को जाता है। चले मैं अपने बात को, टाइम का जरा सा कमी का है तो मैं डॉक्टर साहब की तरफ आता हूँ कि डॉक्टर साहब, अल्ताफ भाई ने फरमाया कि गोरे आका से काले आका की तरफ चले गए हम लोग, गोरे आका की गुलामी से काले आका की गुलामी में आ गए, इस पे कुछ आप रोशनी डालेंगे? जी बिल्कुल, यही तो गलत फहमी है कि ये गलत फहमी दूर होनी चाहिए कि हम कहाँ आजाद हुए। हम आजाद नहीं हुए, गुलामी चेंज हुई है, आका बदल गए। पहले गोरे थे, फिर अब वो काले आ गए, और काले भी कुछ वर्दी में, कुछ वर्दी के बगैर, बहरहाल जो भी है। तो कायदे तहरीक अल्ताफ हुसैन भाई की उसमें हर साल जब भी बजट आता था एक शेडो बजट भी एमक्यूएम देती, हमेशा से देती थी कि ओके ये एक शेडो बजट है, ये एक तबका ऐसा है कि जो टैक्स नहीं दे रहा, अगर हम उस तबके के ऊपर टैक्स लगाएंगे तो हमारी आमदनी कितनी हो जाएगी। वो मुकम्मल हर साल एमक्यूएम अपना शेडो बजट देती होती थी और वो आदाद व शुमार उसमें जाहिर किए जाते थे कि पाकिस्तान को किसी किस्म के कर्जे की ज़रूरत नहीं रहेगी अगर आप टैक्स का नेट बढ़ा दें। कुछ वो साहिबान बड़े जागीरदार जो कि इस नेट में नहीं आ रहे उनको शामिल कर लें और थोड़ा सा इस टैक्स कलेक्शन को बेहतर कर लें तो हमें कर्जों की ज़रूरत कतअन नहीं पड़ेगी। उस पर कभी भी नहीं संजीदगी से गौर किया गया, कभी किसी ने भी नहीं सोचा, क्योंकि जिन्होंने ये सब कुछ करना था वो तो असम्बलियों में बैठे हुए थे, वो क्यों अपने खिलाफ कानून बनाते वो ये सब लोग, तो वो नहीं किया गया। दूसरा, कायदे तहरीक अल्ताफ हुसैन भाई के विजन को लोग जो जानते थे उनको तो पता था, समझते थे कि ये क्या है। इन लोगों को भी पता था कि क्या होगा अगर ये तबका इख्तदार में आ गया तो फिर हम कहाँ जाएंगे, हमारा क्या होगा। तो अगर आप जितने भी आज बड़े बड़े जागीरदार पॉलिटिक्स में हैं, सियासत में हैं, थोड़ा सा उनका बैकग्राउंड पे तो हम रोशनी डालें, ये लोग हैं कौन? ये वही गोरी चमड़ी वाले अंग्रेजों के ये पालक हैं, इन्हीं को जो इन लोगों से वफादार थे उन्हीं को ही बहुत बड़ी बड़ी जागीरें दी गईं। और जब हिंदुस्तान में, मुतहदा हिंदुस्तान में जब कांग्रेस और ये पॉलिटिक्स और ये वोट छोट और ये सब जब इंट्रोड्यूस कराया गया और इलेक्शन वगैरह, तो क्या उसका कौन थे ये लोग? ये वही लोग असम्बलियों में आए थे जो कि ये जागीरदार और वडेरे जो कि इन्हीं के अता किए गए ज़मीनों से और ये इतने स्ट्रांग हुए हुए थे, वही आए और उन्होंने उन्हीं पॉलिसियों और उन्हीं चीज़ को रिप्रजेंट किया जो कि उस गोरी चमड़ी वालों का
जो भी एक प्रोग्राम था कि किस तरह से हमने लेके चलना है, आपके सामने पंजाब की मिसाल है, जब इलेक्शन हुए थे तो मुस्लिम लीग तो नहीं जीत सकी थी, ये सब वडेरे जितने भी बड़े बड़े थे, यूनिवर्सल पार्टी और ये सब मिलके इन लोगों की गवर्नमेंट थी, तो ये वही वडेरे, इनका बैकग्राउंड देखें, ये वही अंग्रेज़ों से इन लोगों ने जागीरें ली हुई थी, तो इनके चुंगल से निकलने का एक ही तरीका है, कायद तहरीक जनाब अल्ताफ़ हुसैन भाई के विजन को आगे बढ़ाने चाहिए और उनको मौका देना चाहिए। पंजाब में हमें बहुत बहुत हर्डल्स हमारे लिए क्रिएट की गई, बहुत ही ज़्यादा, कि हमें काम नहीं करने दिया गया। लोग सुनते थे, लोग समझते थे, लोग आम पब्लिक पूछती थी इनकलाब कब आएगा, हमें इन लोगों से कब हमें निजात मिलेगी। जो साहब अल्ताफ भाई ने ये भी जिक्र किया था ना, अभी इस तक अभी तकरीर अभी क्लिप चलाया था, उसमें अल्ताफ भाई ने कहा था ना कि ग्रुपों में तकसीम कर दिया था, इससे लड़वा दिया, उससे लड़वा दिया। हालांकि अल्ताफ हुसैन भाई ने तो हमेशा जो ऑपरेस नेशन है उनके बारे में बात की है, जो दो कौमी नजरिया के, एक वो अलीर तबका और एक गरीब तबका। तो अल्ताफ हुसैन भाई ने तो कभी डिस्क्रिमिनेशन इस मामले में की नहीं, आप खुद जानते हैं, जाहिर आप तहरीक का प्रोपेगंडा था, बिल्कुल प्रोपेगंडा था। हमने तो पंजाब में ऑन ग्राउंड काम किया, गलत फहमियाँ थी, बहुत थी, जब लोगों के साथ बैठते थे, बात करते थे, मुतमिन हो जाते थे लोग, कहा जाता। देखे जितने भी इल्जामात लगे, वो ब्रिगेडियर बिल्ला था, उसने सारा आके पोल खोल दिया हर एक चीज का, जनरल हमीद गुल ने खोल दिया पोल, तो वो मकसद चीजें काफी हद तक क्लियर हुई, लोगों को समझ आने लग गई। और दूसरा मैं आपको वाकया एक बताना चाहता हूँ कि हमारे MNA थे, डिप्टी इकबाल भाई होते थे MNA, तो एक दफ़ा एक तकरीब में वो भी मौजूद थे, तो वहाँ एक बुजुर्ग खड़े, जब उनका तारफ करवाया गया कि ये मेंबर ऑफ नेशनल असेंबली हैं, तो वो उठ के बुजुर्ग खड़ा हो गया उस जलसे के अंदर, उसने कहा पहले मेरी बात सुने आप। उन्होंने कहा हाँ आप भी कर लें, कोई मसला नहीं, जो दिल चाहे बोले। उसने कहा जी मैंने पाकिस्तान को बनते भी देखा, टूटते भी देखा, मैंने आज तक इस तरह के सादा, कोई कह नहीं सकता कि ये MNA है, ये मेंबर ऑफ नेशनल असेंबली है। ने कहा ये हम और आप जैसे लोगों की तरह ही हैं, ये लोग, ये मिसाल आपके सामने है। तो वो लोग हैरान होते थे और वो यकीन नहीं करते थे, कहते मुझे अभी भी यकीन नहीं आ रहा था। वो डिप्टी इकबाल भाई ने अपना कार्ड निकाल के दिखाया कि ये देखो भाई मैं ही MNA हूं। तो ये चीज जो थी, ये प्रोपेगंडा पंजाब में तो एक चेहरा दिखाया गया था कि ये लोग जो है बहुत दहशतगर्द किस्म के लोग हैं, ये मारधाड़ करते हैं, गोलियां। हमने कहा भाई ये हैं हम लोग, इनमें आपको कौन नजर आ रहा है, ये सब प्रोपेगंडा है, ये दबाने के लिए ये सब साजिश थी कि ये MQM को ऊपर आने से रोकने के हरबे थे जो कि इस्तेमाल किए गए, और जिसकी वजह से गलत फहमियाँ पैदा हुई, बताया गया कि ये कौमों से लड़ते हैं, ये पंजाबियों से लड़ते हैं, ये पख्तूनों से लड़े हैं, ये फलां से, कतर नहीं है। मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट में आज भी हर तबका, हर रंग, हर नस्ल का आदमी आपको मिलेगा, और पूरे पाकिस्तान में जब ये गलत फहमियाँ जब ये दूर हुई, स्पेशली ब्रिगेडियर बिल्ला जो थे वो और जनरल हमीद गुल के जब बयान आता है कि किस किस तरह से ये जो पैसों की ऑफर की गई वो रिजेक्ट किया गया, और वो जो इंचार्ज थे उसके कराची ऑपरेशन के उस जमाने में IB के थे ब्रिगेडियर बिल्ला, उसने कहा कि नहीं जी ये सब फैब्रिकेटेड था, हम लोगों ने सब पंफलेट वगैरह ऑफिस खोल के लगाए थे और जिनापुर और ये वो सब ड्रामेबाजी, उसने तो ओपन कर दी थी। उसके बाद तो फिर चीज़ें खुल गई, लोगों को समझ आने लग गया कि नहीं यार ये नहीं है, दो तबके हैं, एक वो तबका है जो गरीब है, जो पिस रहा है पिछले 75 और एक वो तबका है जो सिर्फ 5% है। डॉक्टर साहब अभी आपने जिक्र किया पंजाब के बारे में, तो कुछ अगर आप थोड़ी सी और रोशनी डालें पंजाब में, आपने जो आप लोगों ने जो काम किया था और जो आपको वहाँ पे मसले मसाइल दरपेश होंगे या जो आपकी वहाँ पे काबिशें होंगी थोड़ा पंजाब, क्योंकि हम तो ज़ाहिर कराची से ताल्लुक रहा है, तो इतना पंजाब में एक दो मरतबा पंजाब का जो जलसा हुआ था उसमें गया था मैं, मुल्तान के जलसे में 93 में शायद हुआ था, लेकिन ये कि आपने बहुत वहाँ पे माशाल्लाह काम किया, तो अगर उसके बारे में थोड़ा सा आप चंद मिनट में कुछ बता दें वहाँ के बारे में जो आप लोगों ने वहाँ पे काम किया था। जी हमने
एक तो ये सब किसी एक इंडिविजुअल का नहीं था, सारे जो विजन था, जो वो था, हिदायत जो थी वो नो डाउट कायदे तरीक अल्ताफ हुसैन भाई की थी, उनकी तरबियत थी, किसी इंडिविजुअल को ना ही ये जाता है, क्योंकि कलेक्टिव था, सबने मिलके किया। हमने ये किया 10वीं मुहर्रम को, हम लोगों ने कैंप लगाया था, मेडिकल कैंप, चौक रंग महल लाहौर में। कब की बात है और साहब? ये है 2009-10 की बात है। अच्छा। तो पहली दफा ये 10वीं मुहर्रम को वो लगाया हम लोगों ने। वो मुख्तसरन बताऊंगा, ये वो पहले मैं बता दूं ये एरिया कौन सा है। ये इंटीरियर सिटी का एरिया है, ये जो गली मस्जिद वजीर खान से आती है, मस्जिद वजीर खान में जो रात लाहौर में ये है कि पूरी रात जो जुलूस है वो चलता है, हर इमाम बारगाह में जाता है, और फिर ये दूसरे दिन पूरी रात पूरा दिन दूसरे दिन शाम को करबला गामे शाह में इख्तिताम पजीर होता है। हमने जो लगाया चौक रंग महल में, ये वो मस्जिद वजीर खान से आगे आए तो एक सुनहरी मस्जिद आती है, सुनहरी मस्जिद के बाद चौक आता है रंग महल का, जहाँ सुआ बाजार है, पुराने सोने ज्वेलरी की मार्केट है जो कि हब है ज्वेलरी का, पुराना पार्टीशन से पहले का, वहीं पर ही वो एक मस्जिद जो रात भर में बनी थी, वो एक अलामा इकबाल का शेर भी था, मस्जिद तो बना दी शब भर में हरारत वालों ने जी, तो दिल अपना पुराना पापी था। वो ये वही चौक है, वहां हमने जाके रात को हमने जाके सारा वो कैंप वगैरह लगा दिया, तो वो अलल सुबह जो है वो आके हमारा कैंप उखाड़ दिया, पुलिस भी साथ थी और पूरा लीगल कैंप था, परमिशन लेके लगाया गया था, मुतल्लका थाने तक को जाके कॉपी दी गई थी और लोकेशन की भी, कि जी ये हम यहाँ लगा रहे हैं और ये हमारे पास परमिशन है, सब कुछ उखाड़ दिया। किस्सा मुख्तसर, अब हम वहाँ खड़े हैं, कोई टेंट भी उखाड़ के ले गए, टेबलें भी, चेयर्स भी, सब कुछ ले गए उठा के, तो वो हम पहुँचे तो हम वहाँ खड़े हो गए, हमने कहा कि भी कैंप तो हमने लगाना है, हमने ये डिसाइड किया कि हम फुटपाथ पे लगा देंगे, अभी हम उनको ये कोई इम्प्रेशन किसी को नहीं देना चाहते कि हमारा प्रोग्राम क्या है। खैर फाइनली जुलूस आना शुरू हुए, वहाँ उस चौक में आज़ादारी की जाती है, जंजीर जनी की जाती है वहाँ पर, और वहीं पर ही लोग ज़ख्मी भी होते हैं तो उनकी मरहम पट्टी वहाँ की जाती है। वहाँ जब हमने जैसी पहला जुलूस आया जंजीर जनी की, तो वो पकड़ के हमने बिठाया और फुटपाथ पे खड़ा करके हमने उनकी मरहम पट्टी शुरू कर दी, और आ रहे हैं जुलूस आना शुरू हो गए, आ रहे हैं वो लोग, गुजर रहे हैं वहाँ, जंजीर जनी कर रहे हैं, गुजर रहे हैं, हम उनको बिठा रहे हैं। अच्छा, इस दौरान में वो जो कुर्सियाँ थी वो कोई ला के हमें दे गया, हमें नहीं पता उस अफरा तफरी में, तो तीन चार कुर्सियाँ हमें मिल गई, उस पर हम वो बंदों को बिठाते थे, किसी को स्टिच कर रहे थे, किसी को बैंडेज कर देते थे, तो वो फिर वो चलता रहा ये सिलसिला। इस दौरान में कुछ लोग आए, उन्होंने आके हमें जूस के डब्बे दे दिए कि ये जूस भी देते जाइए इन लोगों को, वो भी हमने देना शुरू कर दिया, भाई बहुत शुक्रिया। खैर वो ख़त्म हो गया वो सारा असर के करीब, तो वो साथ ही एक बहुत बड़ा सबील थी, वो कह रहे थे हम 150 साल से लगाते हैं यहाँ पर, और उन लोगों ने हमें कहा कि आप अंदर आ जाएं, टेंट के अंदर आके आप खाना खाएं, हमारी तरफ से हमें पता नहीं था कि ये आप इस तरह से खिदमत करते हैं आप लोग, कि बे लॉस किस्म का हो के हमें आपके बारे में बहुत गलत यहाँ पर इम्प्रेशन है, और आज के बाद आज के दिन तक हर साल उन्होंने वहाँ पर मुस्तकिल हमारा उन्होंने वो कर दिया कि यहीं आपका कैंप हर साल लगा करेगा। तो ये उनको हमने एक वो दिया, एक मैसेज दिया, हिदायत थी कायदे तरीक अल्ताफ हुसैन भाई की हिदायत थी, और हिदायत इस हद तक थी, इस हद तक वो एक नरम दिल इंसान है कायदे तरीक अल्ताफ हुसैन भाई। उन्होंने कहा, हमारी बहुत उनसे बात होती थी, उनकी कॉल आती थी हमारे जोन के अंदर, एक एक साथी के नाम से वो जानते थे और उनसे बात करते थे, मुझे मुखातिब करके उन्होंने कहा कि आप ऐसा करें कि वो स्पोर्ट्स जब की दुकान से स्प्रे मिलता है वो जो सुन कर देता है जगह को, जैसे खिलाड़ियों को चोट लगती है, आप वो ले आए और वो आप पहले किया करें, उसके बाद फिर मरहम पट्टी किया करें।
ताकि तकलीफ ना। मैंने कहा, मैं अल्ताफ भाई को कहा, मैंने कहा भाई मैं इंशाल्लाह अगले साल तो ये हम जरूर करेंगे, लेकिन भाई वो इतने जोश में होते हैं ये लोग, उनको दर्द का एहसास नहीं होता। तो ये फिर अभी आज के दिन तक वहां पर वो कैंप लग रहा है। अब मैं तो आ गया यहाँ पर, तो वो कैंप लगता रहा और लोग यकीन नहीं कर रहे थे कि उन्होंने कहा कि आपके बारे में यहाँ पर बहुत गलत इम्प्रेशन है, आप वो नहीं हैं लोग जो कि हमें प्रोपेगंडे के थ्रू हमें पता चला आप लोगों के बारे में। सही। और अब तो और जो आजकल जो हालात चल रहे हैं जिस तरह अल्ताफ भाई लोगों को गाइड कर रहे हैं, तो अब तो लोग और ज़्यादा इस बात को समझ रहे हैं कि जो कुछ ही प्रोपेगंडा था वो सब नेगेटिव प्रोपेगंडा था, सब रबिश था। तो रियलिटी इज डिफरेंट। ये गलत फहमियाँ दूर हो चुकी थी, ये दूर हो चुकी थी जब ये पोल खुल गया था। 92 का जो ड्रामा हुआ था, उसके जब पोल खुले तो वो लोग हैरान थे। उन्होंने कहा, हमने कहा भाई ये लोग जिन लोगों ने पार्टिसिपेट किया था, जिन लोग जो इस ड्रामे के किरदार थे, वही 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 बोलने लग गए ना अब तो आओ। हम तो उस वक्त कहते थे, आप लोग कहते थे नहीं हम लोग झूठ बोल रहे हैं, ठीक है। अभी तो जो पार्टिसिपेट कर रहे थे उस ड्रामे में सारे 92 ऑपरेशन के, वो खुद बोल पड़े हैं। तो लोग सुनते थे और बिल्कुल सुनते थे, आ रहे थे लोग, उसमें धड़ाधड़ शामिल हो रहे थे एमक्यूएम में। और इवन इस हद तक जब ये हमारे वहाँ जलसे छोटे बड़े जितने होते थे उसमें पुलिस भी होती थी सिक्योरिटी के लिए आम। अच्छा, और कायदे तरीक अल्ताफ सन भाई की हिदायत होती थी, देखो ये मुलाजिम है, गर्मियां हैं, इनको ठंडा पानी जरूर पहुंचे। वाह, जबरदस्त। हाँ, ये अपनी ड्यूटी कर रहे हैं। वो हम उनको देते थे जाकर, और वो सिपाही लोग पूछते थे, सुनते थे ना तकरीर, वो भी कहते थे कब आएगा इनकलाब। वाह, चले अपने दूसरे साल टाइम का, असल में बस थोड़ा यहाँ पे प्रॉब्लम रहती है। जी जी, तो बातें तो आपकी माशाल्लाह ऐसी है कि जाहिर है सालों का जो एक पूरा मजमुआ होता है बातों का, वो जाहिर है इसको पूछने बंद करना मुश्किल हो जाता है। बहुत अच्छा रिस्पांस था, बहुत अच्छा, लोग सुन रहे थे, आ रहे थे। हमारे ऑफिस लाहौर में धड़ाधड़ खुल रहे थे, हमारा शालीमार टाउन का ऑफिस खुला, हमारा गुलबर्ग टाउन का ऑफिस खुला, हमारा निश्तर टाउन का ऑफिस खुला, हमारा अजीज भट्टी टाउन का ऑफिस खुला, हमारा दातागंज बख्श टाउन का ऑफिस खुला, यूसी में हमारा सेटअप मौजूद था, हमारा इलेक्शन सेल यूसी की सतह तक हम लोगों ने ऑर्गेनाइज कर लिया था। ये हम मींस हम सब लोग, हम सब जितने भी थे, एक एक बंदा दिल से काम कर रहा था वहां पर। सही। और फिर अपने क्यों पसंद आता है इन लोगों को। बिल्कुल सही बात कह रहे हैं आप, डेफिनेटली कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट यहाँ पे आ जाता है। जी हाँ, चले अपने दूसरी हम पॉइंट की तरफ आते हैं। तो दूसरा जो पॉइंट आज हम डिस्कस करना चाहते हैं वो ये है कि जो भी आर्मी चीफ साहब ने, जो आसिम हाफिज आसिम मुनीर साहब हैं चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ, उन्होंने अभी कुछ दिनों पहले ताजिर बरादरी के साथ एक मीटिंग की थी और उसमें ये उन्होंने बावर कराया था कि जो स्मगलिंग है और जो करप्शन है उसकी रोकथाम करेंगे। तो सवाल ये पैदा होता है कि उस पर अमल दरामद कौन कराएगा, क्योंकि जो बॉर्डर्स हैं जहाँ से स्मगलिंग होती है तो वहाँ तो फौज, रेंजर्स, एससी खुद ये लोग बैठे होते हैं। तो मैं फारूक भाई आपकी तरफ आऊँगा, आप काफ़ी देर से खामोश हैं, कुछ इस पर रोशनी डालें कि ये जो आसिम मुनीर साहब ने, चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ ने मीटिंग की थी, मुझे नहीं पता किस हैसियत से मीटिंग की थी, क्योंकि गवर्नमेंट का पूरा एक सेटअप होता है, फौज का काम जाहिर है बॉर्डर्स की निगरानी करना होता है, इसके लिए आपके पास पूरा एक सेटअप होता है। लेकिन बहरहाल उन्होंने जो बातें की ताजिर बरादरी से, जो उनको उन्होंने बताया कि जी हम स्मगलिंग रोकने के लिए और करप्शन रोकने के लिए इकदाम करेंगे, तो सवाल तो उसमें ये आता है ना कि भाई वो उस पर अमल दरामद कैसे कराया जाएगा, आप क्या फरमाते हैं इस पर? बिल्कुल, इस पर अमल दरामद कैसे करवाया जाएगा, ये तो हर दौर में जब भी कोई जर्नल आए हैं पाकिस्तान में तो उन्होंने जो है ना आके ये बातें कही हैं। लेकिन अगर इस चीज़ पे अमल किया हुआ होता तो आज पाकिस्तान जो है दिवालिया यानी कि बैंक करप्शन पे खड़ा नहीं होता, जिस तरीके से मस्नूई तरीके से पाकिस्तान को चलाया जा रहा है।
इसमें जो है ना मैं आपको एक चीज दिखाता हूँ, मैं एक चीज लाया हूँ अपने साथ, ये देखें, ये यकुम दिसंबर 1972 का एक अखबार है जिसमें लिखा हुआ है चीनी चोरों को माफ नहीं किया जाएगा। ये देखें, ये मैं दिखाता हूँ, ये देखें, पढ़ लें आप लोग। सही सही है ना। तो ये कहना कि जो खुद चोर हैं वो चोरों को कैसे पकड़ेंगे। पाकिस्तान का जो मौजूदा निज़ाम है ना वो ये है कि आपको हमने सेलेक्ट कर लिया, आप जो है आंखों के तारे हो गए, आप जो है इसे क्या कहते हैं, अब आप चोरी करें जो भी करें, आप हुब्बुल वतन भी हैं, आप जिंदाबाद के नारे भी लगा रहे हैं, सही ना। तो ये सिलसिला ख़त्म होना चाहिए, आवाम की आंखों में जो है ना धूल झोंकना ख़त्म होना चाहिए। सोशल मीडिया इतना आज़ाद है, अब सिर्फ ये 1971 नहीं है कि PTV चल रहा है और आपने जो बोला आवाम ने बोला अच्छा जी सही तो है, ऐसा नहीं है जी, सोशल मीडिया का दौर है। और आपको ये बता, अगर जनरल साहब ने ये कहा है और वो इस चीज़ में सिंसियर हैं अपने अल्फाज में, तो फिर उनको इस पर अमल भी करना चाहिए, क्योंकि उनके चारों तरफ ही सारे चोर बैठे हुए हैं। पंजाब गवर्नमेंट की एक बात बताता हूं मैं आपको, एक किताब होती थी जब मैट्रिक में मैं था तो एक वर्क बुक होती थी, उस वर्क बुक के चारों तरफ एक चीज लिखी होती थी, क्योंकि वो बहुत जबरदस्त वर्क बुक होती थी और उसके पीछे जो है ना वो कॉपी हो जाती थी, तो उस पर लिखा होता था चोरों से होशियार चोर भी कहे चोर चोर, यानी कि चोर खुद है और वो भी लिख देते थे यही चीज। तो ये तो एक पुराना पाकिस्तान का जो है ना सिलसिला चल रहा है, कोई यानी कि संजीदा अगर आदमी देखे तो वो ये नहीं बोल सकता कि पाकिस्तान में जो है ना वक्ती तौर पे किसी को किसी ने 500 अरब की चोरी की है, एक वक्त में वो जेल में होता है, नेक्स्ट इलेक्शन में वो MNA MP होता है। तो अभी तो इनकी बात की कोई इतनी इंपॉर्टेंस रही नहीं है कि ये क्या कह रहे हैं, सही ना। लेकिन अगर वो सिंसियर है तो उनको अल्ताफ भाई ने जो मशवरे दिए हैं, जो चीजें बताई हैं, उस पर अमल दरामद करेंगे तो कुछ हो सकता है, वरना सिर्फ कॉस्मेटिक्स चेंज तो मुल्क में हो सकता है, इसके अलावा कुछ भी नहीं हो सकता। आप अल्ताफ भाई की जो है विजन देखें कि अल्ताफ भाई ने 80s में जो बातें कही आप वो तमाम देख लें, यानी कि कोई जुबानी कलामी नहीं, आप सारी उनकी स्पीचेस सुन लें। अल्ताफ भाई ने तो पहले बता दिया कि जब तक देखें, एक बात बताता चलूं, आप जो है एक MNA बनता है पाकिस्तान में या एक काउंसलर बनता है, चले छोटी सी बात ले लें, वो काउंसलर उस पॉलिटिकल पार्टी को 2-3 करोड़ देता है वो, और फिर उसको काउंसलरशिप की टिकट मिलती है, राइट। जब वो टिकट मिलती है तो जब वो आएगा तो वो 2 करोड़ अगर उसने खर्च किए हैं तो 6 करोड़ तो बनाएगा ना, तो फिर ये एक जो है ना ये एक डोमिनो इफेक्ट चलेगा और ये सही हो नहीं सकता जब तक आप जो है लायक लोगों को ला के जो है उस जो सीटें हैं और जो वो कुर्सियां हैं उस पर बैठाएं। एक और बात बताता चलूं, आप ये देखें, आज भी MKM है, अल्ताफ भाई की मैं बोल रहा हूँ, सही है ना। अल्ताफ भाई के दौर में कराची में जो भी हुआ, जो भी रोडे बनी उसके बाद कोई रोडे नहीं बनी, आपने क्या किया, लीडरशिप को हटा दिया अल्ताफ भाई की। आज भी उसी नाम से एक चाइना MKM बनी हुई है पाकिस्तान में, तो वो उन्होंने क्यों नहीं किया, 8 साल तो वो भी हुकूमत में रहे। तो भाई ये लीडरशिप होती है जो चलाती है पॉलिटिकल पार्टी को, और पॉलिटिकल पार्टी जो है जब आती है तो वो अपने मैनिफेस्टो पे काम करती है, लेकिन पाकिस्तान में तो कोई लीडरशिप है ही नहीं, पाकिस्तान में तो सिर्फ पॉलिटिशियंस हैं, लीडर नहीं है, लीडर है अल्ताफ हुसैन, सही ना, जिसने कभी सच को झूठ और झूठ को सच नहीं बोला। अल्ताफ भाई की जो प्रॉब्लम है ना हमारी सिस्टम को, वो ये है कि अल्ताफ भाई ने कभी भी, हाँ अल्ताफ भाई ने कभी भी मीठा मीठा हाफ हाफ और कड़वा कड़वा थूथू नहीं किया। अल्ताफ भाई ने जब बिल्कुल इख्तदार में नहीं रहे तब भी सच बोला, और जब इख्तदार में रहे, खुद देखें, आप देखें MKM की हिस्ट्री देखें, हजारों लोगों को करप्शन के वजह से अल्ताफ भाई ने बेबांग दहल पार्टी से निकाल दिया, निकाला या नहीं निकाला। अल्ताफ भाई की वो स्पीचेस हैं, आप आर्काइव में जाके चेक करें कि MKM के अंदर किसी बिल्कुल ऑन रिकॉर्ड है। देखें एक चीज होती है ना जो मीडिया के सामने एक होती है पीछे एक होती है, अल्ताफ भाई ने तो हर मीटिंग में बोला, हर कारकुन ISI के भी लोग बैठते होंगे ना उस मीटिंग में, ये तो पाकिस्तान की हिस्ट्री है,
तो उनको नहीं पता कि अल्ताफ हुसैन क्या कह रहा है, अल्ताफ भाई क्या कह रहे हैं। जो पहले कहा था ना कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट, उनको तो हमसे ज्यादा मालूम था, लेकिन जाहिर है उनके लिए कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट था। चलिए मैं डॉक्टर साहब की तरफ आता हूँ। डॉक्टर साहब, अगर इसमें आप भी कुछ अपना इनपुट दे सकें कि ये जो आसिम मुनीर साहब ने जो एक पेशकश की है बिजनेस कम्युनिटी के सामने, इसके बारे में आप क्या समझते हैं, इसमें किस हद तक वजन है? जी बिल्कुल, जिन्होंने खाया उनको पकड़ना चाहिए, और किसने नहीं खाया। इस समाज में सभी नंगे हैं, पॉलिटिशियंस हैं, बिजनेसमैन हैं, ब्यूरोक्रेट्स हैं, आर्मी के लोग हैं, सबको पकड़े। नहीं तो स्मगलिंग कैसे रोकेंगे? स्मगलिंग तो देखिए, स्मगलिंग तो आर्मी देखे, उसके लिए इनको अपने इदारे में इस्लाह करने की जरूरत है। ये कंट्रोल तो इस वक्त आर्मी का है, तो जो इन्वॉल्व है, जो देखें, जो इधर अफगानिस्तान का बॉर्डर है ईरान की तरफ जो है, तो कंट्रोल तो आर्मी के ऑफिसर्स ही कर रहे हैं, और माजी में वो उनके उन पे इल्जामात भी लगे हैं, तो उनके ऊपर भी हाथ डालें, सबके ऊपर हाथ डालें। और दूसरा ये कि उनको जनरल साहब जो हैं वो हमसे मकसद, वो ऐसे तो नहीं जनरल बनता, डेफिनेटली बहुत कुछ उनके नॉलेज में है, उनको पता है। एक सादा सी चीज मैं कहना चाहूंगा कि आगे बढ़ना चाहिए, जनरल साहब आगे बढ़ें, भूलें जो गुजर गया उसको, भूलें आगे बढ़ें, ठीक है। और वो जो उनके सबका जो जनरल साहबान करके गए हैं जो चीजें, उनसे निकलें, आगे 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 की तरफ हमेशा आगे बढ़ना चाहिए, एक जगह खड़ा नहीं हो जाना चाहिए। सही डॉक्टर साहब, अभी एक अभी अल्ताफ भाई का अभी जो लेटेस्ट ट्वीट अभी आया है इसी बारे में आया है कि उन्होंने ये कहा है कि जो इन्होंने जनरल साहब ने जो मुलाकात की थी बरादरी से, ताजिर बरादरी से बातचीत की थी, उसमें ताजिर बरादरी जो है वो तो टैक्स पे करती है, जितना भी टैक्स भरे, जो आपकी दरामद बरामद होती है उसमें टैक्स है, और जो जो भी वो तो टैक्स पे करते हैं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली वो जो आपका जो जागीदारी सिस्टम है पूरा, जो कि पाकिस्तान एक है ही, एक ज़रई मुल्क है, तो जो ज़रात के जो है पूरा आपका सिस्टम, उसमें तो कोई एक पाई पैसे का टैक्स पे नहीं करते। और ताबी ने एक बात और भी कही कि जो जो इलेक्टोरल सिस्टम है उसमें ताजिर बरादरी तो मुश्किल से 5% ही होती है, बाकी सब के आपके सब ये लोग बैठे होते हैं जो जागीदार और सारे वो कब्जा किए बैठे हैं, तो उस पर टैक्स के मामले में भी वो टैक्स क्यों नहीं देते वो लोग, जो उस पर टैक्स की उन्होंने बात क्यों नहीं की आपके आसिम मुनीर साहब ने, कि जो ये जागीदार और जो ज़राअत का तबका आपका है, इसके बारे में आप क्या कहना है? जी जी बिल्कुल, ये तो सबसे पहले, ये तो दरीना पहले दिन से मुतालबा है कि जागीरदार क्यों टैक्स नहीं दे रहे, सारे मराहत उनके लिए, इतनी मराहत है, इतने लग्जरी लाइफ उनकी वो गुजर रही है, हर जो आप देखें इनको, इनके बड़े बड़े बंगले, इनके अच्छी अच्छी गाड़ियां, और इनके बच्चे कोई कहाँ पढ़ रहा है, कोई कहाँ, ये एचिसन के इसके ऊपर है, चीफ कॉलेज के ऊपर, सब यही वडेरे जागीरदार हैं, इन्हीं के बच्चे अफोर्ड कर सकते हैं, और किसके कर सकते हैं। और दूसरा ये कि हाथ डालें, अब तो ताकत है ना, अभी तो मकसद लोग गायब गायब होते हैं ना, महीने महीने दो दो महीने गायब होते हैं, तो इनको भी करें, इनसे भी निकलवाएं पैसे, इनको भी गायब करें, हाथ डालें इन लोगों के ऊपर भी, ब्यूरोक्रेट्स के ऊपर हाथ डालें, वडीरों के ऊपर हाथ डालें, सियासतदान करप्ट सियासतदानों के ऊपर हाथ डालें। जो करप्ट लोग हैं उनको तो आपने जो है हर तरह से खुली छूट दी हुई है, और जो मुहब्बुल वतन है उन लोगों पर पाबंदी लगाई हुई है आप लोगों ने, और एक छोटा सा जो है वो हाईकोर्ट के ऑर्डर के ऊपर जो है वो एक अल्ताफ हुसैन भाई के ऊपर पाबंदी है, तो वो भी सालों से 2015 से लगाई है, उन लोगों पे पाबंदी है जो लूट के खा रहे हैं, जो लोग सियासतदान भी, वडेरे भी, ब्यूरोक्रेट्स भी, और ये सब लोग करप्ट ब्यूरोक्रेट्स एंड करप्ट आर्मी ऑफिसर्स जनरल्स, कोई इसमें हमें वो नहीं है कि जनाब हम नाम नहीं लेंगे, हम नाम लेंगे जो करप्ट है उसको करप्ट बोलेंगे, पकड़े सबको, सबको पकड़े, पकड़ सकते हैं, सही पकड़ सकते हैं, सबको पकड़े और आगे बढ़े, अगर मुल्क की बेइज्जती जाते हैं, बात ये है कि नहीं,
जिन लोगों में आपने खाम खा की जो है जो मुहब्बत वतन लोगों के ऊपर सियासतदानों के ऊपर आपने एक तरह से वो लगाया हुआ है पाबंदियों का शिकार है, उनसे निकले चोर डाकू जो सर्टिफाइड है वो तो आम घूम रहे हैं, सियासत भी कर रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं। और जो मुहब्बत वतन और जो 98% लोगों की बात करने वाले जो है उनके ऊपर लगी हुई है, नहीं ये नाइंसाफी है और ये आगे बढ़ना चाहिए। जनरल साहब को वहां रुकना नहीं चाहिए, हमेशा आगे बढ़ते रहते हैं जो समझदार लोग होते हैं। सही, चले हम अपने आखिरी सवाल की तरफ आते हैं, आखिरी मौजू की तरफ आते हैं, और वो मौजू बड़ा ही पेचीदा सा मौजू है कि तालिबान की कार्रवाइयों में काफ़ी तेज़ी आ गई है आजकल, आए दिन फौजियों पे हमले हो रहे हैं, फौजी जो बेचारे वहाँ पे चौकियों पे होते हैं वो शहीद हो रहे हैं, और इवन जो इलाकों में इनकी बहुत बदमाशी बढ़ गई है तालिबान की, और इन तमाम हलाकतों का जिम्मेदार कौन है? ये जो तालिबान गर्दी जो चल रही है इस पर अल्ताफ भाई ने बहुत पहले बहुत सी बातें की कही थी, तो उसकी जिम्मेदार कौन है इस पर? आप क्या डॉक्टर साहब, मैं आपसे ही कंटिन्यू करना चाहूँगा, तालिबानाइजेशन जो पाकिस्तान में हो रही है जिसका अल्ताफ भाई ने एक ज़माने में जिक्र किया था और लोग उस वक्त फिर इसको मजाक समझते थे कि ये अल्ताफ भाई क्या बातें कर रहे हैं, आज देखें वो आज क्या, अब तो काफ़ी इनकी बहुत ही ज्यादा बोल्ड हो गए हैं और बहुत ज्यादा आगे बढ़ के ये काम कर रहे हैं, इसका जिम्मेदारी आप किस पे डालते हैं, क्या समझते हैं कौन जिम्मेदार? जिम्मेदार देखिए लॉ एंड ऑर्डर की और सिक्योरिटी की रिस्पांसिबिलिटी तो आर्मी की है, डिफेंस इदारों की है। मैं थोड़ा रिफ्रेश कर दूं वो मालूमात थोड़ी सी, 2013 के इलेक्शन में तालिबान ने तो खुल्लम खुल्ला जो है वो बोला था कि जी हम आप लोगों को इलेक्शन में हिस्सा नहीं लेने देंगे, एमपीएम के लिए इनका आ गया था, वो तो है, हम हमारे दुश्मन हैं वो लोग, पाकिस्तान के दुश्मन हैं वो लोग, वो 98% लोगों के दुश्मन हैं, हर प्रस्तों के दुश्मन हैं वो लोग, और इनके ऊपर जो है बिल्कुल इनके ऊपर ऑपरेशन होना चाहिए। और ये सुनने में आ रहा है कि चित्राल तक तो वो आ गए हैं और क्या इस्लामाबाद तक आने देना है क्या उनको, क्या पॉलिसी क्या? नहीं तो डॉक्टर साहब मेरा कहने का मकसद ये था कि इनको तो देखिये पाल पोस्ट के बड़ा भी आर्मी ने ही किया ना, तो अल्ताफ भाई कहते थे कि भाई ये क्या कर रहे हो, ये दुश्मन हैं, ये आगे चल के मसला बन जाएंगे, लेकिन उस वक्त किसी ने कान नहीं धरा। तो आज जो वो तालिबान जिसको खुद इन्होंने फौजी जो फौजियों के साथ मिलके सब ये चले थे, इनको बनाया था, आज वह हमारे मुल्क के लिए अजाब बने हैं। कायदे तरीक अल्ताफ सन भाई की कौन सी बात गलत साबित हुई आज तक बता दे, जो उन्होंने कहा है वो सब कुछ हो रहा है, कोई सुनने वाले ही नहीं है, या इनको पता है तो जानबूझ के नहीं करना चाहते ये लोग। क्या है वाहिद एक ऐसे लीडर है जो वक्त से हमेशा पहले बताते हैं कि ये अब ये हो रहा है, अब ये हो रहा है, अभी भी टाइम है, सुधर जाओ, कर लो कंट्रोल, नहीं कर रहे। आधे तारीख तो हमेशा से बोलते रहे हैं, जो आज से 20-30 साल पहले बोला था वही सब कुछ अब हो रहा है, और अब भी वक्त है कि इनको काबू करें। चित्राल तक की खबरें आ रही हैं कि दीर चित्राल तक ये लोग पहुंच रहे हैं, और ये इन लोगों के पास हथियार भी जदीद हैं, और ये इन लोगों को कंट्रोल करें, ये मकसद इन लोगों के लिए, आर्मी फोर्सेस के लिए भी खतरा होंगे, पाकिस्तान के लिए खतरा होंगे, ये हमारे पॉलिटिशियंस के लिए खतरा होंगे, माजी की सबके सामने है, इन्होंने वो किया है, कत्लेआम किया, पॉलिटिशियंस का कत्लेआम किया इन तालिबान ने, इनके ऊपर फौरी तौर पे बड़ा ऑपरेशन की जरूरत है, इनके ऊपर इनको ढील देने की तो तुख ही नहीं बनती कोई, और रिस्पॉन्सिबल जो है हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस हैं, अगर कैजुअलिटीज हो रही है तो कहीं ना कहीं पे तो कोई कमजोरी है। सही, तो अगर अपनी तवज्जो थोड़ी सी इस तरफ भी हमारी फोर्सेस कर लें, लॉ एंड ऑर्डर की तरफ या सरदों की तरफ, मगरबी सरदों की तरफ भी कर लें अगर, तो उसके रिजल्ट निकलेंगे, ये तो कहीं और बिजी हैं। सही, चले फारूक जी पकड़ सकते हैं, टैक्स चोरों को पकड़े, रिश्वतखोरों को पकड़े, जिन्होंने करप्शन की है उनको पकड़े और पकड़ सकते हैं, करें बिल्कुल। फारूक भाई मैं आपसे कौन कहेगा कि चोरों डाकुओं को ना पकड़े, लेकिन सबको पकड़े ना, अपने अपने अंदर बैठी काली भेड़ों को भी बिल्कुल बिल्कुल पकड़े।
बिल्कुल हर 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 एक हर जगह पे बगैर उसके किसी डिस्क्रिमिनेशन के होना चाहिए, कर सकते हैं बिल्कुल जी। फारूक भाई मैं आपकी तरफ आता हूँ, जो अल्ताफ भाई ने तालिबानाइजेशन के बारे में एक अरसे पहले बातें की थी उनकी बात पे कान नहीं धरा गया था और आज देख लें अब क्या असर हो रहा है कि अब फौज के लिए भी वो एक मसला बन गए हैं, आए दिन फौजियों को शहीद कर रहे हैं आप उसमें। देखें हमारे मुल्क में ना एडहॉकिज्म पे ये मुल्क चला रहे हैं पाकिस्तान को 75 सालों से, सही है ना। ये कभी उनको बोलते हैं कि ये उनके स्ट्रेटेजिक एसेट्स हैं और वही स्ट्रेटेजिक एसेट्स हमारे जवानों को मार रहे हैं, हमारे बॉर्डर को जो है नॉर्दर्न बॉर्डर को जो है सर बिल्कुल तबाह किया हुआ है इन्होंने, सही है ना। अच्छा ये इब्तदा है, ये शहरों में भी आएंगे, सही है। आप उस वक्त का सोचें जब ये शहरों में आएंगे, क्योंकि देखें अल्ताफ भाई की एक था 2012 में, 2012 की एक ये है, देखिए क्या कहते हैं अल्ताफ भाई, ये मैं नहीं कह रहा अल्ताफ भाई कह रहे हैं, ये देखें ये ट्रिब्यून न्यूज़ में आया है, ये देखें अगर ये क्लियर है तस्वीर, ये देखें अल्ताफ भाई कह रहे हैं तालिबान आर इनह्यूमन इलिटरेट स्टोन एज पीपल, कहां 2012 में कह रहे हैं वो, और अब आपको समझ में आ रहा है। मसला सारा ये है कि एडहॉकिज्म पे तो कोई भी चीज नहीं चलती ना, आपकी दुकान भी नहीं चलती, किराना स्टोर भी जो बंदा खोलता है ना तो सोचता है इसमें क्या प्रोडक्ट डालेंगे और कैसे चलाएंगे, सही ना। आप पूरे पाकिस्तान को एडहॉक बेसिस पे चला रहे हो। तो देखिए मैं ये कह रहा था कि ये जो तालिबान थे इन्होंने तो खुल के बदमाशियां की हुई थी और उनको पकड़ने वाला कोई नहीं था। मैं अपने अगर जो मेरे जो टेक्निकल इंजीनियर साहिबान है उनसे मैं रिक्वेस्ट करता हूँ कि अगर वो वीडियो अगर उनके पास है तालिबान वाली तो चला सकें। अगर आपको मेरी आवाज आ रही है तो देखें, जब तक ये वीडियो चल रही है तो मैं आपको बताऊं कि नेवल बेस पे किसने अटैक किया था। हमारे लोगों की ना जो मेमोरी है वो बहुत कमजोर है, नेवल बेस पे इन्होंने किया, हजारों लोगों को इन्होंने मासूम लोगों को शहीद कर दिया और आप बोल रहे हैं ये हमारे स्ट्रेटेजिक एसेट्स हैं। अल्ताफ भाई ने की तो दूरस निगाहें थी, अल्ताफ भाई ने हर दौर में जो है सही गाइड किया, मुल्क को सही तरफ ले जाने की कोशिश की, 98% की बात की, लेकिन इख्तदार में जो लोग बैठे हैं मसला ये है कि वो कहते हैं कि बस अपनी पेट भरो अपना खाओ और फिर जो ना जिंदाबाद के नारे लगाओ पाकिस्तान के। ये वो अल्ताफ भाई की अभी टिकटॉक वीडियो भी इस बारे में आई थी तो मैं अपने टेक्निकल स्टाफ से कहूंगा कि वो अगर अल्ताफ भाई की टिकटॉक वीडियो चला सकें। आसिफ मुनीर साहब अस्सलामु अलैकुम, आपने गुज़िश्ता चंद दिनों पहले कराची में ताजरों सनतकारों से मुलाकात की और वहाँ बहुत अच्छी अच्छी बातें की, आप इस पर अमल भी कराइए। मैं आपसे के सामने चंद चीज़ रखता हूँ। आपने कहा हम चोरी बंद कराएंगे, रिश्वत बंद कराएंगे, इसके लिए आपको सबसे पहले रिश्वत खोर ब्यूरोक्रेट्स को पकड़ना पड़ेगा। आपको तमाम ऊपर से लेकर नीचे तक माफी किसी के लिए नहीं, सबको आपको पकड़ना होगा। दूसरे जो चीनी आटा चावल और दीगर इंसान की गरीब इंसान की जो बुनियादी इंसानी जरूरियात हैं उसको गायब करते हैं, उसकी जखीरा अंदोजी करते हैं, ये करते हैं वडेरे जागीरदार और जैसे चीनी है तो इसमें सिर्फ जागीरदार वडेरों की ही शुगर्स मिल रही हैं बल्कि ये मिले हैं जो हैं पॉलिटिशियंस जो हैं बड़े बड़े करप्ट पॉलिटिशियंस उनके रिश्तेदारों की भी है। इसके अलावा उन्हें गिरफ्तार करें। मैं कहता हूं मुझे मार्शल्ला का दौर था, 1979 जियाउलक का जमाना था, मुझे गिरफ्तार किया गया एक पर अमन मुजाहरा करने के जुर्म में और मुझे 15-17 दिन
कराची से दूर ले जाके आइसोलेशन में रखा, ना कोई आ सकता था ना जा सकता था, पूरी मरकजी कमेटी को नहीं मालूम था, पूरी एमक्यूएम को नहीं मालूम था, मेरे खानदान वालों को मालूम नहीं कि कहां हूं मैं, हर जगह दरखास्तें दी, पिटीशन जमा कराई, नहीं पता लगा। मैं कहता हूं कि आपको पैसा निकलवाना है इन जागीरदार वडेरों करप्ट पॉलिटिशियन को, 15 दिन के लिए गायब कर दे, जैसे आप गरीब कारकुनों को सियासी जमातों के या रहनुमाओं को जो बात आपकी या हुकूमत की नहीं मानते हैं उनको आप बंद कर देते हैं, लापता कर देते हैं। इसी तरीके से आप जरा इनको कीजिए ना, जो मुल्क के असल चोर डाकू कातिल हैं। ये मेरा आपको पैगाम है, अगर आप इनको 15-17 एक महीने के लिए रख देंगे, इनके घर वाले आएंगे आपको सरकारी खजाने में, मुल्क के अरबों रुपए, खरबों रुपए नहीं बल्कि खरबों डॉलर्स के, ये उसमें जो इन्होंने चोरियां की हैं सरकारी खजाने में जमा कराएंगे। लिहाजा गरीब कारकुनों ही को गिरफ्तार न करें, बल्कि जो लुटेरे जागीरदार बड़े बड़े बासर रसूख हैं, जजों ने जिन्होंने बेईमानी की उनको भी, और फौज के उन अफसरान को, उन कोर कमांडर्स को जिनकी मौजूदगी में स्मगलिंग होती है, स्मगलिंग आती है, स्मगलिंग के जरिए चीजें जाती हैं, उनका भी एहतसाब होना चाहिए, सिर्फ सिविल अफसरान या सिविल पॉलिटिशियंस का नहीं, करप्ट जर्नेलों और करप्ट आर्मी अफसरान, फौजी अफसरान का भी एहतसाब होना चाहिए। इंसाफ की बात यह है, इंसाफ की बात यही है, इंसाफ की बात यही है, और यही इंसाफ के तकाजे हैं। शुक्रिया, खुदा हाफिज। जी ये होती है देखिए प्रैक्टिकल अप्रोच। जी बिल्कुल, जिसे कहते हैं प्रैक्टिकल अप्रोच, जो अल्ताफ भाई ने बातें की हैं वही जो आसिम मुनीर साहब ने जो पूरा अपना प्रोग्राम कर दिया उसमें मेरी नज़र में तो वो उनके खोखले दावे ही हैं। अल्ताफ भाई ने जो अभी पूरा एक उसी के तनाजुर में जो ये टिकटॉक वीडियो बनाया है उसमें बाकायदा एक प्रैक्टिकल अप्रोच दिए कि उसको किस तरह से आप इम्प्लीमेंट कर सकते हैं, जो उन्होंने मुनीर साहब ने, आसिफ मुनीर साहब ने जो बातें की। चलें, वक्त की कमी है, बातें बहुत अच्छी हो रही थी लेकिन अनफॉर्चुनेटली हमारे प्रोग्राम का टाइम जो है वो अब इस्तेमाल की तरफ पहुँच रहे हैं हम लोग, तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया। प्रोग्राम के आखिर में मैं अपने तमाम नाज़रीन और सामईन का शुक्रिया अदा करता हूँ, मैं अपने दोनों मेहमान ग्रामी का भी शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने अपना कीमती टाइम दिया, और ख़ास तौर पे अपने प्रोग्राम प्रोड्यूसर और डायरेक्टर शोएब खान भाई और उनकी टीम का बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ कि वो इतना अच्छा प्रोग्राम हर हफ्ते प्रोड्यूस करते हैं आवाम के लिए। मैं आवाम से भी गुजारिश करता हूँ कि वो अगर अपने ख्यालात, कोई सवालात अगर हम तक पहुँचाना चाहें तो हमारा ईमेल एड्रेस है revolttv90@gmail.com, revolttv90@gmail.com, उस पर हमें ईमेल भेज सकते हैं। अगले प्रोग्राम के लिए अपने मेज़बान यूसुफ सईद को इजाज़त दीजिए, बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़, अल्लाह ने जवान। पॉलिटिक्स एमक्यूएम किसी पॉलिटिकल पार्टी से कोई ताल्लुक नहीं था, सिर्फ इसलिए कि अल्ताफ हुसैन का वो भाई था, इस जुर्म में उसे